सीएनसी मशीन में एक और साइकिल होता है G72। कल हमने G71 देखा, आज से G72 देखते हैं। ये रहा G72 स्टॉक रिमूवल इन फैसिंग। ठीक है, आइए मशीन में प्रैक्टिकल सीखते हैं। सबसे पहले हम मशीन को एडिट मोड पे जाते हैं और एक प्रोग्राम कोई सा भी निकालते हैं। इसी प्रोग्राम को मान लीजिए निकालते हैं। ठीक है, और ये रहा मेरा G72। तो देखते हैं इसका यूज कैसे हुआ है। तो सबसे पहले इसमें भी पोजीशनिंग देखना पड़ता है। ये 14 से स्टार्ट हुआ है, 14.5 से, और 14.5 से स्टार्ट हुआ है और ये जाएगा 45 तक। ठीक है, ये 2 mm काटेगा माल। ठीक है, 2 mm काटेगा और 14 से स्टार्ट हुआ है और 45 तक जाएगा और ये ऊपर की ओर जाएगा। ठीक।